महत्वपूर्ण सूचनाएं। यदि आप पहली बार इस ऑनलाइन क्विज में शामिल हो रहे हैं तो ज़रूर से इस चैनल को सब्सक्राइब करें, और यदि वो लोग जो पहले से इस ऑनलाइन क्विज का हिस्सा रह चुके हैं, अगर आपने भी अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ डू सब्सक्राइब इट नाउ। ध्यान दीजिएगा, हर एक पार्टिसिपेंट को एक यूनिक आईडी दी गई है, तो ज़रूर से लाइव चैट में इस समय अपनी यूनिक आईडी को एंटर करें ताकि हमें मालूम रहे
कि आप ही हैं जो सब सवालों का जवाब दे रहे हैं। हर सवाल का उत्तर देने के लिए आपके पास 30 सेकंड का समय होगा और उसी 30 सेकंड में आपको अपना जवाब देना है। हर एक सवाल का उत्तर देने के लिए एक पैटर्न होगा और वो ये है कि पहले आपको क्वेश्चन नंबर लिखना होगा, उसके बाद डैश लगाना है और उसके बाद अपने ऑप्शन सेलेक्ट करने हैं, ए बी सी या फिर डी। ध्यान दीजिएगा, अगर इस पैटर्न में सवाल का जवाब नहीं आएगा तो वो मान्य नहीं होगा, उसे लिया नहीं जाएगा और उसे रद्द कर दिया जाएगा। ध्यान दीजिएगा, पैटर्न के अनुसार ही अपने जवाब दें। आखिरी और महत्वपूर्ण सूचना, ध्यान दीजिएगा, जब आप इंडिविजुअली इस क्विज में भाग ले रहे हैं तो कृपया ग्रुप डिस्कशंस ना करें, अपने जवाब खुद ही दें और इंटरनेट का सहायता ना लें, ना ही चीटिंग करें। कोशिश करें जेन्युइनली खुदा के भय में रहकर आप सब सवालों का जवाब दें, ताकि आप अपने आप को भी जांच सकें कि आप कितना बाइबल को जानते हैं, ताकि आप और प्रभु के वचनों में बढ़ने वाले हो सकें। तैयार रहें, कुछ ही देर में बाइबल क्विज शुरू होने जा रही है। आई विश यू ऑल द बेस्ट।
Growing up in London, my parents were Hindus. That automatically makes me a Hindu. Hinduism is a canvas of hundreds of religions with different doctrines and ideas and philosophies. I was so desperate to search for God. At the age of 19, I flew to India and trained to become a Hindu priest. In my first month of training, I was in the temple upstairs praying, worshipping. At that moment, I heard this very silent voice in my left ear say, "Have you made the right choice?" My goodness, what have I done? In this Hindu religion that I was with, we firmly believed that the Guru is God. When he speaks, God is speaking. So to be chosen to be one of his favorite priests is like the most incredible dream coming true. I was feeling more and more restless because the more I studied, the more questions I had. And when I asked tough questions to the scholars in India, they weren't liking it. One of the scholars said, "Submit to what we're teaching you. You've decided to wear these clothes. Now this is forever." So I knew seriously that there's a problem here. I thought, because I'm so close to the Guru, I can easily share what's on my heart. And so I said, "I feel that I'm being brainwashed." And there was a dead silence in the room. He looked at me and said, "You think too much. Just get on with it. And as time goes on, your questions will be answered." That didn't give me a sense of peace that this journey is the right journey. So I left the room. The flags were raised in my mind and the battle really started to begin. As a Swami priest, I went to Rome 19 times because I just loved the atmosphere of churches. I used to visit the Sistine Chapel and I was in my orange robes with a shaven head. And I remember looking up at the paintings of Jesus and John the Baptist. I felt something beyond the physical that was there. There was something really resonating in my heart. One day I was buying books in a bookshop near the temple and I saw a children's Bible. And I opened it and I started reading. I felt a connection so quickly, so easily. I then had to shut the book quickly. It just represented something completely opposite to what I represented. So fear kept me distant from the Bible. These secret moments with Jesus were significant. I started including these experiences in my talks, and people were liking that. And I could sense on people's faces that they're being fed with something that they really do need by a God that they didn't know. Thousands of people were cheering me on, clapping when I would speak. I would climb off the stage and go to my room and literally say to a God that I didn't know, "Can you please get me out of here?" At the same time, if I left, I'd be seen as the guy who betrayed Guru. The whole world I knew, every friend that I'd made, everything that I'd worked for, it would all be lost. Fear crippled me. Fear kept me where I was. I had a meeting with the Guru. This meeting with him in Mumbai was very different. I just knew something was wrong. And immediately he challenged me about my doctrine, my theology. Finally, it just came out of my mouth. I said, "I don't want to be a Swami anymore." And soon as I said that, this silence just fell. He said, "Fine, go." And that was it.
And so my mind froze. But I got up that day. I finally got off this train that I was on for 20 years. I was done with my search for God, and I parked the whole idea of religion because I had no answers. And feeling that I've wasted my life with Hinduism, I forgot about my secret encounters with Christ. I was done. So I flew back to London. 3 weeks later, I was walking to South Kensington Station. I had a prompting and my head turned and I saw this church down this very quiet road. And as I approached the church, I saw these beautiful red doors. It was a Sunday morning and these two people were welcoming people to come in. And as soon as I walked through the doors, the presence of God just fell on me. I felt this incredible peace and this very silent whisper again in my left ear said, "You're home." I went upstairs and sat in the pew. I heard the worship. The sermon made sense to me. I needed to repent of my sins. I needed to ask for His forgiveness. And I gave my life to Jesus, which released a huge burden off my shoulders. And there was a deep sense of comfort. I realized that God was there throughout my life, knocking on the door of my heart, attracting me, guiding me. He valued my soul so much, even though I was seeking out another religion. Jesus met me where I was. It's not a religion. God showed me this is a relationship now. I've never felt so much rest in my soul. I mean a peace that surpasses all understanding. And for me, it's mind-blowing. The Bible says, "For by grace are ye saved, through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast." You cannot save yourself. There is not enough goodness that you could do to save yourself. जय मसीह की दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे कार्यक्रम यीशु जीवित है में। और आज हम आपके सामने एक और बहुत खूबसूरत गवाही लेके आए हैं। उससे पहले हम आपकी शुक्रगुजारी करना चाहते हैं कि आप इस कार्यक्रम को पसंद करते हैं, लगातार हमारे साथ बने हुए हैं और आपके सुझावों का, आपके प्रेयर रिक्वेस्ट का हम स्वागत करते हैं। अगर प्रभु ने आपकी ज़िंदगी में भी ऐसा ही कोई बड़ा काम किया है तो आप आइए और सारी दुनिया को बताइए कि यीशु मसीह सचमुच जीवित है। अपनी गवाही के लिए आप दिए हुए नंबर पर हमें संपर्क कर सकते हैं और ईमेल भी कर सकते हैं। तो आज स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं ब्रदर रफीक। हम आपका स्वागत करते हैं ब्रदर, कि आप अपना कीमती वक्त निकालकर हमारे बीच आ जाए हैं। हम आपके इस दावतनामे के लिए आपका शुक्रिया अदा करते हैं। जो आपका प्रोग्राम है, यीशु जीवित है, और खुदा इस प्रोग्राम को चलाता रहे और बहुत से लोगों को बरकत पजीर करता रहे। आमीन। शुक्रिया ब्रदर। आमीन। हम जानना चाहेंगे कि आखिर आपकी ईमान की शुरुआत कैसे हुई मसीह में। मैं करीब 14 साल की उम्र में रहा हूँगा जी। और उस समय में कुछ ऐसा था कि हमारा आना जाना होता था। एक मसीही परिवार था, पास्टर साहब थे, घर के पास में ही रहते थे। उनका नाम था पास्टर जेरी सोलोमन यूसुफ। उनके यहाँ हमारे भाई काम करते थे और हम उनके घर जाते थे। उनके बच्चों को हम पढ़ाते थे, ट्यूशन पढ़ाते, छोटे बच्चे थे उनके जी। और उस दौरान वो ढेर सारी बातें यीशु मसीह की बताया करते थे। जैसे हमने किसी के लिए दुआ करी वो ठीक हो गया, किसी बदरू से जकड़े हुए इंसान के लिए दुआ करी बदरू चली गई। अच्छा। तो ये वाली कहानियां वो अक्सर हमको बताया करते थे जी।
क्योंकि हमने ऐसा देखा नहीं था तो हमें ईमान नहीं होता था उन बातों पर। क्योंकि आप मसीह खानदान में से नहीं थे। नहीं, हम मसीह खानदान में से नहीं थे। अच्छा। हमने ये बातें सुनी भी नहीं थी तो हमारे लिए हैरत की बात थी। बिल्कुल। उस समय में हुआ ये कि हम 6 भाई हैं। अच्छा। और हमारे 2 भाइयों की शादी हो चुकी थी जी। और उनमें से एक मतलब सबसे बड़ी वाली जो भाभी थी उनके ऊपर दुष्ट आत्माओं का कब्जा था और बीमार रहती थी अक्सर, तो उनका इलाज भी कई जगह से हुआ पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और झाड़ फूँक करने वाले भी आए, मेरे अब्बा झाड़ फूँक करते थे। अच्छा। उन्होंने उनके लिए दुआ करी पर कुछ नहीं हुआ। पर एक दिन ऐसा हुआ कि हम लोग ऐसे ही खाना खा रहे थे और वो बैठी थी और बच्चा उनके गोद में था और उन्होंने बच्चे को उठा के फेंक दिया और खाना बिखेर दिया। तो मेरे अब्बा ऐसे हाथ जोड़ के खड़े हुए और कहने लगे तुम जो भी हो चले जाओ और जो मांगोगे हम देंगे। तो जब हमने अपने फादर की ऐसी हालत देखी तो मुझसे नहीं रहा गया और मुझे वो वाली बातें याद आईं जो पादरी साहब अक्सर मुझे बताया करते थे कि हमने दुआ करी और फला ठीक हो गया, फला के घर के हालात बदल गए। तो मैं उनके पास गया और मैंने उनसे दरख्वास्त करी कि क्या आप मेरे घर आ करके मेरी भाभी के लिए दुआ कर सकते हैं। तो वो तुरंत आए और उन्होंने भाभी के लिए दुआ करी और जिस तरीके से वो दुआ करी वो बाकियों की दुआ से फ़र्क थी। बाकी लोग आके पूछते थे तुम्हें क्या चाहिए तो चढ़ावा चढ़ाना पड़ता था, जो वो मांगती थी वो देना पड़ता था। लेकिन जब ये आए तो इन्होंने कहा मैं यीशु मसीह के नाम से दुष्ट आत्मा तुझे हुक्म दे रहा हूँ, माथा टेक, ज़मीन पे घुटना टेक, माथा टेक और थूक और चाड़ और कह मैं जा रही हूँ यीशु के नाम में। और उन्होंने मरकुस रसूल की इंजील में 5 बाब की 1 आयत से लेके 20 आयत तक शेयर किया। उन्होंने बताया कि कैसे यीशु मसीह ने एक शख्स को जिसको माँ बाप जीते ही जी कब्रिस्तान छोड़ आए थे, जो बदरुओं से जकड़ा हुआ था, कैसे शिफा दी थी। और फिर उन्होंने एक गीत गाया, बोलो जय जय कुदरत अभी है यीशु के लहू में, मेरी भाभी के सर पे हाथ रखा और कहा यीशु के नाम से हुक्म दे रहा हूँ, माथा टेको, घुटना टेको और कहो कि मैं जा रही हूँ। थोड़ी देर तक तो उसने विरोध किया पर थोड़ी देर के बाद में बहुत ही हैरत अंगेज बात हुई कि जो जो वो कह रहे थे, उन्होंने कहा घुटना टेको, उन्होंने घुटना टेका, उन्होंने कहा माथा टेको, उन्होंने माथा टेका और ज़मीन पे तूका और चाटा और ऐसे निढाल हो गई वो। तो जब मैंने ये चीज़ देखी, ये मंजर देखा तो मैं बिल्कुल हिल गया कि क्या यीशु मसीह के नाम में इतनी ताकत है कि इस दुष्ट आत्मा ने कुछ मांगा नहीं और जो जो पादरी साहब ने कहा वैसा ही हुआ। तो मैं थोड़ा सा हिल गया लेकिन मैंने गौर किया कि मेरी भाभी ठीक हो गई। कुछ समय के बाद में जब मैं अब किसी को बीमार देखता था या मैं किसी को देखता था कि प्रॉब्लम में है, तो चूंकि मेरे घर के साथ में ऐसा वाक्या हुआ था तो मैं उनको लेकर के जाता था। पादरी साहब जहाँ प्रार्थना करते थे, एक जगह है कानपुर में ईदगाह कॉलोनी है और वहाँ पर वो लोग छोटा सा कमरा था जहाँ वो लोग दुआ करते थे बीमारों के लिए, और हम अपने मोहल्ले से ढेर सारे लोगों को ले करके वहाँ जाते थे और मैं बाहर खड़ा होकर के ये देखता था कि वो दुआ करते थे तेल मल करके और फिर हुक्म देते थे और ठीक होते थे लोग। मैं ये देखता करीब करीब 1 साल गुजरा होगा और मेरी अपनी तबीयत खराब हुई। अच्छा। मेरे गुर्दे खराब हो गए। मैं उस समय एक डॉक्टर के यहाँ भी काम करता था जी। वो पैथोलॉजिस्ट थे। अच्छा। और गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, और जब मेरी तबीयत खराब हुई तो उन्होंने कई एक टेस्ट लिखे और खुद भी वो तो पैथोलॉजिस्ट थे ही, तो उन्होंने वो एग्जामिनेशंस किए और फिर पता चला कि मैं बहुत गंभीर गुर्दे की बीमारी से पीड़ित हूँ। अच्छा। और उन्होंने कहा रफीक ये बहुत ही खतरनाक बीमारी है और शायद तुम इसकी दवा अफोर्ड नहीं कर पाओगे, तुम्हारा परिवार। कुछ समय के बाद में मैं बिस्तर पे आ गया, मेरी हालत ख़राब हो गई, मेरी आँखें धस गई, शरीर पीला हो गया और बहुत मुश्किल थी। एक दिन मेरे भाई ने कहा मुझसे कि रफीक तुम बहुत से लोगों को दुआ कराने ले जाते हो, अपने लिए क्यों नहीं कराते। तो मैंने कहा नहीं, मैं नहीं जाऊँगा, मैं ठीक हो जाऊंगा। पर कुछ समय के बाद में मुझको ऐसा लगने लगा कि बहुत मुश्किल है, मुझे महसूस होने लगा कि अगर कुछ दिन ऐसे ही रहा तो मैं मर जाऊंगा। अच्छा। सवेरा होता था तो मैं सोचता था रात कब होगी, रात होती थी तो सोचता था सवेरा कब होगा, ऐसे ही चलता रहा पर मुझे लगा कि मैं मर जाऊंगा। तब मैंने अपने भाई से, अब वो इस दुनिया में नहीं है, उनसे दरख्वास्त करी तो वो मुझे उनके यहाँ लेके गए पादरी साहब के यहाँ और मेरे लिए दुआ हुई और 3 महीने के अंदर मैं बिल्कुल ठीक हो गया। और शुक्रगुजारी करते हैं कि इतना बड़ा काम उन्होंने आपकी ज़िंदगी में किया जी, कि आप दुआ से फिर इतने ठीक हो गए। उसके बाद आगे की बात बताएं। तो एक दिन मैं अपने चाचा को विजिट करने गया
उनका नाम जन्नत हुसैन था जी। और शास्त्री नगर में रहते थे वो। तो मैंने जाकर के घर, उनका घर का दरवाज़ा खटखटाया, दरवाज़ा उन्होंने खोला, और जैसे ही दरवाज़ा खोला तो मुझे देख करके कहने लगे, रफीक तुम? तो मैंने कहा हाँ मैं। एक्चुअली उन्होंने सुना था कि मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी और मैं बचने वाला नहीं था, पर जब उन्होंने मुझको बिल्कुल सेहत में देखा तो उनको लगा कि ये कैसे हो सकता है। तो उन्होंने मुझको अंदर बुलाया और मुझसे पूछा कैसे क्या हुआ, किस डॉक्टर से इलाज कराया, कैसे ठीक हो गए। तो मैंने कहा डॉक्टर का इलाज तो चल रहा था, लेकिन डॉक्टर ने खुद ही कहा था कि ये बहुत मुश्किल है और ये बहुत महंगा ट्रीटमेंट होगा और आप नहीं अफोर्ड कर सकते हैं। मैंने कहा मेरे लिए दुआ हुई, एक पादरी साहब ने दुआ करी थी और मैं 3 महीने में ठीक हो गया हूँ। तो उन्होंने कहा कि बेटा क्या तुम अपनी बहन को लेके जा सकते हो, उसको भी कुछ ऐसी किडनी प्रॉब्लम है। अच्छा। तो मैंने कहा ठीक है ले जाऊँगा। जी। मैंने पता किया कि क्योंकि जहाँ हम लेके जाते थे लोगों को, वो लोग फ्राइडे के रोज़ शाम को इबादत किया करते थे, वो प्रेयर करते थे, और मैंने पता किया तो पता चला जो अगला बुधवार, अगला शुक्र है वो गुड फ्राइडे है। अच्छा। और वो इबादत शाम को नहीं होगी, वो इबादत दिन में होगी 12 से 3 के बीच में। सो वो शुक्र का दिन था, हम लोगों ने भी अपने घर पे इबादत करी और फिर अपनी बहन को लेकर के चाची के साथ गए। मेरा ये तरीका था कि हम अंदर नहीं जाते थे, हम बाहर ही खड़े रहते थे। अच्छा। तो हम और चाची वगैरह हम लोग बाहर खड़े थे, इंतज़ार कर रहे थे। तो किसी ने बताया कि ये गुड फ्राइडे की इबादत में लंबा समय होता है, 12 से 3 की इबादत होती है, और आप बाहर खड़े हैं, अंदर बैठ जाइए। तो हमने कहा नहीं ठीक है हम बाहर खड़े रहेंगे। तो उन्होंने कहा गर्मी का माहौल है और आप कब तक खड़े रहेंगे। तो फिर उन्होंने बहुत ही रिक्वेस्ट करी और हम लोग अंदर जाके बैठ गए। जब मैं अंदर जा कर के बैठा तो जो माहौल था वहाँ का, वो माहौल इतना पीसफुल था जो मुझे कभी भी महसूस नहीं हुआ मेरी ज़िंदगी में। और मैं सोचने लगा कि यहाँ पर इतना, इतनी शांति क्यों, इतना सुकून क्यों है। जी। और मैं ये सुकून बचपन से ढूंढ रहा था कि ये सुकून काश कि मुझे मिलता। मैंने सभी बातें जो छोटेपन से थी करना शुरू कर दी थी। तो मैं ऐसे ही सोच रहा था, इतने में मुझसे कोई बात करने लगा और उसने मुझसे कहा रफीक तुम गुनहगार हो। हाँ। तो मैंने कहा मैं कैसे गुनहगार हो सकता हूँ, मैं अपने माँ बाप का कहना मानता हूँ और जो मेरा मजहब कहता है उसको मानने की कोशिश करता हूँ। मैंने उस आवाज़ से कहा कि नहीं मैं गुनहगार नहीं हूँ, पर वो आवाज़ जो धीमी थी मुझसे बार बार कहती रही, और थोड़े समय के बाद में उस आवाज़ ने मुझे याद दिलाना शुरू किया, तुमने ये किया, तुमने ये किया, तुमने ये किया, क्योंकि मैंने किया था। तो मैंने महसूस किया कि ये तो सही बात है, और मैं कहने लगा हाँ मैंने ये किया है और ये किया है और ये किया है। और उस दौरान मेरे आँख से आंसू बहने लगे और मैं तौबा करने लगा, और मैं रोता जा रहा था, तौबा करता जा रहा था। पूरी इबादत ख़त्म हुई, मुझे इबादत का कोई हिस्सा याद नहीं है सिवाय इसके कि सिर्फ मैं रो करके तौबा कर रहा था। और मैंने उस दिन ये जाना कि एक सच्चा खुदा है जो मुझसे प्यार करता है और मेरी ज़िंदगी की कमियाँ बता रहा है। मैंने अपनी ज़िंदगी उसी दिन खुदा यीशु मसीह को दी, और मैंने उस दिन फैसला किया, क्योंकि उन्होंने मुझे मौत से बचाया था। अगर मैं शिफा नहीं पाता तो आज शायद मैं कब्र में होता और सब वो लोग भूल चुके होते। पर तब मैंने उस दिन फैसला किया कि जिसने मुझे ज़िंदगी दी है मैं अब उसके लिए जीऊँगा। तो हम लोग इबादत ख़त्म हुई और मैंने अपनी ज़िंदगी खुदा यीशु मसीह को उस दिन दे दी थी, और हम वहाँ से निकले, घर आए, चाची अपने घर चली गई, मेरी बहन नहीं बची। अच्छा। लेकिन वो गुड फ्राइडे मेरे लिए गुड फ्राइडे बन गया जी। मैंने सच्चे निजात दहिंदा को जाना और मेरे अंदर एक ऐसी खुशी आई जो इससे पहले नहीं थी जी। कुछ समय के बाद में, चूंकि मैं ही घर में सबसे ज़्यादा इबादत करने वालों में था, तो लोगों ने जब महसूस किया कि कुछ फ़र्क है, कुछ चेंज आया है जी। तो एक दिन ऐसे ही मैं एक गाना गा रहा था हालेलुया हालेलुया करके, और मैं बिल्कुल मशगूल था उसमें। इतने में मेरे बड़े भाई ने ये बहुत नोट किया बहुत देर तक, और जब उनसे नहीं रहा गया तो उन्होंने मुझे ज़ोरदार एक चांटा मारा और मुझे डांटा और कहा कि हम देख रहे हैं कि तुम मसीही गाने गा रहे हो। तो खैर उन्होंने थोड़ी सी चेतावनी दी और मुझे छोड़ दिया। पर उसके बाद में घर में सबको पता चला और मेरे दिन आसान नहीं थे, बहुत तकलीफ़ हुई मुझे, बहुत तकलीफ पेश आई। मेरे साथ अजीबोगरीब सलूक होने लगा
और ये सिलसिला करीब करीब 2.5 साल चला जी। 2.5 साल के बाद में मुझे वो दिन याद है जब 15 फरवरी 1987 का दिन था, मैं इबादत गया था, शाम का चर्च होता था हमारा, हम लौटे तो जब मैं अपने घर में घुस रहा था तो मेरी माँ ने मुझसे पूछा, रफ़ी कहाँ से आ रहे हो? तो मेरा दिल किया कि मैं सच्चाई ना बताऊँ, पर मेरे दिमाग में आया और एक आवाज़ आई जैसे कि जो इंसानों के सामने मुझे मान लेगा, मैं अपने बाप के सामने जब उसके जलाल में आऊँगा मान लूँगा, और जो मेरा इनकार करेगा मैं अपने आसमानी बाप के जलाल में आऊँगा तो मैं भी उसका इनकार कर दूँगा। मैंने कहा, खुदा यीशु मसीह, मैं आपका इनकार नहीं करूँगा। और इतने में जब मैं ये कहता, मेरे फादर ने मुझसे पूछा, कहाँ से आ रहे हो? तो मैंने कहा, मैं चर्च गया था। और वो आग बबूला हो गए, तुम नहीं माने? हमने कहा, बहुत मुश्किल है। तो उन्होंने कहा, एक मैंने तुम्हारी बहुत पिटाई करी, सब कुछ किया, पर आज मैं तुमसे एक फैसला करने को कह रहा हूँ, क्योंकि तुम मेरे बेटे हो और मैंने जब भी तुम्हें तकलीफ दी तो मुझे तकलीफ हुई। अब मैं तुम्हें सज़ा नहीं देना चाहता हूँ, पर मैं चाहता हूँ कि तुम एक फैसला कर लो। मैंने कहा, बताइए। कहने लगे, अगर आप यीशु मसीह को छोड़ रहे हैं तो अंदर आ जाइए, आपका खैर मकदम है, और नहीं तो ये घर तुम्हारा नहीं है। मेरे पास 6 बेटे हैं, आज से एक नहीं सही। और उन्होंने उस दिन मुझे निकाल दिया। मैं तब फर्स्ट ईयर में था और मेरी जेब में 1 रुपया पड़ा था, मेरे पैर में बाथरूम स्लीपर्स थी, कपड़े जो मैंने पहने थे, बाइबल मेरे घर पे नहीं रहती थी क्योंकि बहुत बार बाइबल फाड़ दी गई थी, तो मैंने बाइबल खरीदी और अपने दोस्त के यहाँ रखी। गुरु प्रसाद मेरे दोस्त का नाम है, हमने उसे यीशु मसीह के बारे में बताया, हम दोनों एक में ही ईमान रखते थे हजरत मसीह में, और उसके घर गए, हम उसको बताया ऐसा ऐसा हुआ है, तो उसने मुस्कुरा कर कहा कि अक्सर ऐसा होता है तुम्हारे साथ में, कल तक सब ठीक हो जाएगा जी। पर वो ठीक नहीं हुआ, हमको घर से निकाल दिया गया और मुझसे पूछा गया, तुम्हारे मुस्तकबिल का क्या होगा? मैंने कहा, जिसने ज़िंदगी दी है वो पालेगा। और मैं ये वाली बात कह करके 2-3 दिन तो वहाँ रहा, घर भी आता रहा, पर नहीं कबूल किया गया घर में। और फिर हमको ये खबर मिली भतीजे ने दी कि वो लोग आ रहे हैं और तुमको और तुम्हारे दोस्त को, दोनों को पीटेंगे। तो मैं वहाँ से अपने रूहानी पेरेंट्स के पास चला गया, पास्टर सरकार और उनकी मैम साहब जो मेरे रूहानी माँ बाप बने थे, उनके यहाँ गया और उनको बताया। उन्होंने कहा, कोई बात नहीं। तो उन्होंने मेरे लिए कोशिश करी कि मैं कहीं बाइबल कॉलेज चला जाऊं या कोई मुझे रख ले, पर कोई रखने को राज़ी नहीं था और मैं बहुत मुश्किल में पड़ा था और बाइबल कॉलेज भी मना कर रहे थे। एक दिन मैंने आवाज़ सुनी, जब मैं बहुत परेशान था, नींद भी नहीं आती थी, मैं बहुत परेशान था, मैंने दुआ करी, मैंने कहा, खुदावंद मेरा क्या होगा? और करीब करीब 13-14 दिन ऐसे गुजर चुके थे। मैंने आवाज़ सुनी, कल तू चला जा और मैं तुझे बताऊँगा कि तुझे कहाँ जाना है। मैं सवेरे उठा और मैंने अपने रूहानी माँ बाप से कहा कि मैं जा रहा हूँ। तो उन्होंने कहा, कहाँ जा रहे हो? मैंने कहा, मुझे नहीं पता पर मैं जा रहा हूँ। तो उन्होंने कहा, अगर तुम जा रहे हो तो एक बाइबल कॉलेज है हरदोई में, वहाँ चले जाओ। तो मैंने कहा, ठीक है। मैंने उनसे कहा, उन्होंने मना कर दिया था लेकिन आप कह रहे हैं तो मैं जा रहा हूँ। तो उन्होंने मुझे कुछ पैसे दिए, मैं वहाँ चला गया, पर हुआ वही जो मैं बता रहा था, उन्होंने मना कर दिया। जो वार्डन साहब थे, प्रिंसिपल साहब थे नहीं, तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट करी, क्योंकि मेरे पास पैसे थोड़े से ही बचे थे, करीब 15 रुपए, और शाम का समय था, अगर मैं लौटता तो खाता क्या? तो मैं बहुत मुश्किल में था और मैंने उनसे गुजारिश करी तो उन्होंने मान करके मुझे उस रात में ठहरने दिया जी। उस बाइबल कॉलेज में रात में चैपल होता था, चैपल में मुझे गवाही का वक्त दिया गया, मैंने अपनी गवाही शेयर करी। वहाँ पर मुझे एक जवान भाई मिला, उसने कहा, मैं आपको जानता हूँ, और यहाँ पर पास्टर साधु सोहन लाल जी आए हुए हैं, वो उनका भतीजा था, और साधु सोहन लाल को मैं जानता था। अच्छा। वो सरदारों में से प्रभु पर आए में आए थे और बहुत ही ज़बरदस्त खादिम थे और खुदा ने उनके वसीले से बहुत से लोगों को शिफा दी थी। सो मैं उनसे नेक्स्ट डे मिला और उन्होंने मुझको बताया कि रफ़ीक, एक काम कर, तू लखनऊ चला जा, वहाँ पर एक दिलेर बंदा है ब्रदर टोनी, वो तुझे रख लेगा। सो अगले दिन मैं ब्रदर टोनी के यहाँ चला गया और अजीब व गरीब तरीके से खुदा ने इंतज़ाम किया। और जब हम वहाँ पहुँचे तो मेरे पास कुछ भी नहीं था। मैं जब चर्च में पहुँचा तो वहाँ मेरे 2 भाई मिले जो कानपुर के ही थे और हमने उनको बताई अपनी सारी मुश्किल और उन्होंने ब्रदर टोनी से, जहाँ जिनके साथ मैं आज खिदमत करता हूँ, उनसे मुलाकात कराई। मैंने बाइबल कॉलेज में रह के ट्रेनिंग करी और फिर 1990 में मैं खिदमत में आया और मैंने खिदमत की शुरुआत करी, एक चर्च की शुरुआत करी। धीमे धीमे खुदा ने बढ़ाया, फिर हमने 2 चर्चेज़ और स्थापित किए। 93 में मेरी शादी हुई, तबीता मेरी वाइफ का नाम है। और तब मैंने दुआ करनी शुरू करी, खुदावन
आपके कलाम में लिखा है कि अगर तू ईमान लाए तो तू और तेरा घराना नजात पाएगा। मैंने दुआ करनी शुरू करी और मेरा छोटा भाई खुदांद यीशु मसीह के पास आया, फिर मेरा भतीजा आया और ऐसे एक एक करके 9 लोग खुदांद यीशु मसीह के पास में आए। और मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि एक एक करके 9 लोग खुदांद यीशु मसीह को उन्होंने कबूल किया। और मेरे एक छोटे भाई हैं और 3 भतीजे हैं जो खिदमत में हैं। हम लोग खुदांद यीशु मसीह की खिदमत करते हैं, तो खुदा का बहुत शुक्रगुजारी करते हैं। और आपकी ज़िंदगी में इतना बड़ा काम किया कि पहले आप मसीह को जानते भी नहीं थे, लेकिन आप आए, जिस्मानी भी उन्होंने आपको हीलिंग दी और रूहानी तौर से भी दी। उसके बाद आपकी ज़िंदगी बदल गई और आप पूरी तरीके से मसीह में आ गए, सेवकाई में भी आ गए। हम जानना चाहेंगे हमारे उन दर्शकों के लिए जो आपकी जैसी परिस्थिति से हैं, मुश्किल में हैं, उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? यीशु मसीह ने कहा है कि मैं तुम्हें अनाथ नहीं छोड़ूंगा। और जब आप परमेश्वर पे भरोसा करते हैं, खुदा पे तवक्कुल करते हैं, तो खुदा एक इंसान नहीं है कि झूठ बोले, उसके वायदे हाँ और आमीन के साथ में है। मुझे याद है कि मैं जब बस में बैठा, मेरे पास सिर्फ 15 रुपए थे, 13 रुपए का टिकट था और जब मैं बस में बैठा तो बस में भी जगह नहीं थी। तो मैंने ऐसे रॉड पकड़ी हुई थी बस की और मैंने कहा कि मेरे लिए कोई जगह नहीं है। तो मैंने आवाज़ सुनी और ये आयत आपको मिलती है यशायाह 49:16 में कि क्या ये हो सकता है कि एक दूध पिलाती माँ अपने बच्चे को भूल जाए, अपने जन्माए हुए पर तरस ना खाए। हाँ वो तो भूल सकती, पर मैं तुझे कभी नहीं भूल सकता। मैंने तेरा चित्र अपनी हथेली पर खोद करके बनाया, तू मेरा है और तेरी शहरपनाह सदैव मेरी दृष्टि में बनी रहती है। और फिर हमने एक आवाज़ सुनी जिसने कहा, 14:18 है यूहन्ना रसूल की इंजील में, मैं तुझे अनाथ नहीं छोड़ूंगा, यतीम नहीं छोड़ूंगा, मैं तेरे पास आता हूँ। मुझे पता भी नहीं चला वो सफर कैसे कट गया, पर मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि जब लोग घर छोड़ के भाग जाते हैं, उनको जो पालता है वो खुदा है। पर जब आप एक अच्छे विषय के साथ में, एक अच्छे मजमून के साथ में अपनी जिंदगी में कितना बड़ा फैसला करते हैं, तो परमेश्वर जो है वो विश्वास योग्य है। वो आपको देखता है, आपके आंसू देखता है, आपका भटकना जानता है। बाइबल में लिखा है, दाऊद ने कहा 22:10 में भजन संहिता में और 27:10 में कि मेरे माता पिता ने तो मुझे छोड़ दिया है, पर यहोवा मुझे संभाल लेगा। फिर वो कहते हैं मैं जन्मते ही तुझी पर छोड़ दिया गया। तो वो लोग जो आज उस परिस्थिति में हैं, जब मुश्किलें हैं, घर के लोगों ने छोड़ दिया है, समाज सता रहा है, आसमान का खुदा आपको नहीं छोड़ेगा। आप खातिर जमा रखिए, अपने हाथ को उसके हाथ में दे दीजिए। और बाइबल में लिखा है तू अपनी समझ का सहारा ना लेना, वरन खुदावन पर तवक्कुल करना और उसको याद करके सारे काम करना, तब वो तेरे लिए सीधा मार्ग, सीधी राह बना देगा। उसका नाम ही है, उसने कहा मैं राह हक और ज़िंदगी मैं हूँ। उसने ये नहीं कहा मैं रास्ता बनाऊँगा, उसने कहा मैं राह हूँ। तो आप बिल्कुल सही रास्ते पर हैं। मुझे उस समय समझ में नहीं आता था कि मैंने कह तो दिया तमाम बातों को पर क्या होगा, पर तब मैं 18.5 साल का था, आज मैं 49 साल का हूँ। उस बड़े खुदा ने मुझे संभाला, मुझे खानदान बख्शा, मुझे खिदमतें दी और आज तक उसके हाथों ने मुझे संभाला है, उसके हाथ से मेरी परवरिश हुई है। तो वो लोग जो आज बहुत ट्रायल से जा रहे हैं, आजमाइशों में हैं, खातिर जमा रखें, परमेश्वर आपके साथ है, वो संभालेगा। जी आपने बहुत अच्छी बात बताई ब्रदर। और हम एक खास बात आपकी ज़िंदगी में देखें कि आपकी एक पर्सनल रिलेशनशिप खुदा से, एक व्यक्तिगत संबंध था आपका, कि आपको आवाज़ भी सुनाई दे रही थी, आपको बता रही थी, गाइड कर रही थी हर एक चीज़ के बारे में। कि तो आज जब लोग प्रभु को ढूंढ रहे हैं, खुदा को ढूंढ रहे हैं, खुदा की प्यास है, खासतौर से आप तो मसीह को जानते भी नहीं थे, लेकिन फिर भी खुदा सबसे प्यार करता है, सबसे मोहब्बत करता है, हर एक कौम से, हर एक कलीसिया से, हर शख्स के लिए। इस बात को आप हमारे दर्शकों तक, मसीह की मोहब्बत को थोड़ा सा समझिए। देखिए बाइबल में लिखा है तुम सत्य को जानोगे और सत्य तुमको स्वतंत्र करेगा। और आज सारी दुनिया सत्य को ढूंढ रही है जी। पर सत्य एक ही है, जिसने इस आसमान और जमीन को बनाया है वो सत्य है। मेरा जो फर्ज है वो उस सच्चाई को, उस सत्य को मैं ढूंढ लूं। और मैं धन्यवाद करता हूं कि यीशु मसीह का मार्ग सत्य जीवन मैं हूं। उन्होंने ये वाली बात क्लेम करी, पर यह हमें तब तक नहीं पता चलेगा। मान लीजिए किसी ने मुझसे कहा है कि यहाँ से वहाँ चले जाना, उस चौराहे से दाहिने मुड़ना, वहाँ पर एक दुकान है जहाँ पे आपको दुनिया में 70 रुपए किलो चावल मिल रहा है, वहाँ पे 2 रुपए किलो मिलेगा। तो मैं जब जाऊँगा और वैसा ही करके देखूँगा, और मैं जाता हूँ और मुझे वैसा ही मिलता है, तब ना मुझे यकीन होगा। तो जब हम परमेश्वर के वचन के अनुसार, खुदा के कलाम के मुताबिक जैसा लिखा है वैसा ही करना शुरू कर देते हैं, वी सी द रिजल्ट, हमको वैसा होते हुए दिखता है। और मैं लोगों से ये कहूँगा
कि मजहब के चक्कर में ना पड़े, पर सच्चाई को ढूंढे। आप कोई भी हो, सच्चाई को ढूंढे। खुदा एक है, पर उसको जानना मेरा और आपका फर्ज कुली है कि हम जान सकें कि सच्चाई क्या है और उसको कबूल कर सकें और उसके हाथ में अपनी जिंदगी को अर्पण कर सकें, दे सकें। हम जानना चाहेंगे ब्रदर कि जब आपने मसीह को पा लिया तो आपकी जिंदगी में आखिर क्या बदलाव आ गया। ये वाली बात मैं बहुत बेझिझक बोलता हूँ। मेरे घर में यीशु मसीह को जानने से पहले मेरा एक खुलूस था और मुझे गधा कहा जाता था क्योंकि मैं बहुत बेवकूफ था जी। पर बाइबल बताती है, रोमियोस का 12 अध्याय के पहले दूसरे पद में लिखा है, तुम्हारी बुद्धि के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन भी बदलता जाए। मैं बहुत गुस्से वाला था, मैं बहुत लड़ाई करने वाला था, लेकिन जिस दिन से यीशु मसीह ने मेरी जिंदगी में काम किया, परमेश्वर ने मुझे अपनी बुद्धि दी, अपना ज्ञान दिया। मैं बहुत पढ़ा तो नहीं हूँ, परंतु सेल्फ स्टडी से, सारी चीज़ों से आज मैं मुझे यहाँ तक परमेश्वर ने पहुँचाया, अपनी बुद्धि अपने ज्ञान से परिपूर्ण किया। और जो वो टाइटल था गधा वाला, चाहूँगा कि गधा बना रहा हूँ क्योंकि यीशु मसीह गधे पे सवार हुआ था और यीशु मसीह इस गधे पे सवार रहे। पर बात यह है कि जब उस गधे पे यीशु मसीह सवार हुआ था, लोग अपनी सारी चीजें उसके सामने ला करके रख रहे थे। कारण सिर्फ ये था कि यीशु मसीह उनके ऊपर, मैं भी ये दुआ करता हूँ कि जैसे यीशु मसीह मेरे ऊपर सवार है, वैसे बहुतों के ऊपर यीशु मसीह सवार हो और बुद्धि के नए हो जाने से चाल चलन बदलता जाए। तो उसने सचमुच में मेरे चाल चलन को, मेरे रवैये को, मेरे सारी चीज़ों को उसने बदल दिया। मैं आज जितनी अच्छी लैंग्वेज बोल रहा हूँ, मुझे साव शाम में फ़र्क भी नहीं मालूम था। अंग्रेजी तो दूर की कौड़ी है, परंतु परमेश्वर ने जो दया का धनी है और सारी चीज़ों का स्रोत है, चश्मा है, उसने मुझे उन सारी चीज़ों से नवाजा, मुझे दानिशमंदी दी, मुझे सारी चीज़ें सिखाई। और आज मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि मैं कई जगह पढ़ाने जाता हूँ, ढेरों काम उसने दिए हैं और उसकी खिदमत पूरी दुनिया में जाके करता हूँ। और ये उसके उस बड़े बदलाव से हुआ है जो उसने किया, नहीं तो मैं कहीं एक लेबर गिरी कर रहा होता और जिंदगी ऐसी नहीं होती। जी बिल्कुल, प्रभु का धन्यवाद करते हैं इस बात के लिए। सारे आदर महिमा जलाल प्रभु को मिले। और आपसे गुजारिश करेंगे ब्रदर आखिरी में कि हमारे देखने वाले दर्शकों के लिए एक छोटी सी आप दुआ करें, खुदा उनके सामने भी जाहिर हो। अगर उनके पास जिंदगी में कुछ ऐसी बीमारी है, परेशानी, जैसे आपको शिफा मिली या बदरू से शिफा मिली, या वो सिर्फ सच्चाई के रास्ते की तलाश में है, तो आज क्यों ना हम उनके लिए दुआ करें। और हम यकीन करते हैं कि खुदा आप में से हर एक की दुआ जरूर सुनेगा और आपकी दिलों की दुआओं को जवाब जरूर देगा। दुआ में शामिल हूँ। हाँ, मैं एक लाइन कहना चाहूँगा, थोड़ी सी हिम्मत करें। कई बार ऐसा लगता है कि शायद मैंने गलत फैसला किया है, थोड़ी सी हिम्मत करें। और आप ये ज़िंदगी खुदा को दे रहे हैं, इंसान को नहीं। और जिसने आपको बुलाया है, जिसको आप थोड़ा सा भी जान सके हैं, वो सच्चा है। आइए दुआ करें। हमसे प्यार करने वाले खुदा यीशु मसीह, हम आपके शुक्रगुजार हैं और आज हम उन लोगों के लिए दुआ करना चाहते हैं जो सच्चाई से नावाकिफ है। खुदावंद, तू मोहब्बत है और तुझसे मिन्नत करते हैं खुदावंद, तू अपने आप को उनके ऊपर जाहिर कर दे, तेरी मोहब्बत को जान सकें। आज जब हम बहुत सी मुश्किलें इस दुनिया में देखते हैं, बहुत सी लड़ाइयाँ इस दुनिया में देखते हैं, बहुत से कहर इस दुनिया में देखते हैं, तो तुझसे दुआ करते हैं खुदावंद, उन लोगों पर तरस खा। और उन लोगों के लिए दुआ करते हैं जो दर्शक हैं इस प्रोग्राम के, प्रभु मुश्किल में हैं, नहीं समझ में आ रहा क्या हो, सताहट में है। मैं प्रार्थना करता हूँ आपका अनुग्रहकारी हाथ उनको आज संभालने वाला हो सके, उनके आँखों के आंसू पोछे जाएँ, उनकी प्रार्थनाओं की का जवाब प्रभु आपकी ओर से चाहे। और प्रार्थना करता हूँ यीशु मसीह के नाम में, प्रभु आपने कहा जो कुछ तुम मेरे नाम से पिता से मांगोगे वो सब तुमको मिलेगा। आज वो लोग जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, मुश्किल में हैं, प्रार्थना करता हूँ यीशु के नाम में उनकी ज़िंदगी में चंगाई आए, उनकी ज़िंदगी में आज़ादी आए, उनके बंधन टूटें, उनकी बीमारियाँ चली जाएँ और प्रभु आपका सामर्थ्य हाथ उनका उद्धार करे, उनकी परिस्थितियों को बदल दे। जैसे आपने मेरे जीवन में मृत्यु को जीवन में बदल दिया, मेरे मातम को नाच में बदल दिया, वैसे ही प्रभु आप उनकी मृत्यु को जीवन में बदलने वाले हो सकें और उनके दुख उठाने को नाच में बदलने वाले हो सकें। उनकी जबान कभी चुप ना हो पर आपका भजन करने वाली हो सके, आपकी स्तुति करने वाली हो सके, आपकी आराधना करने वाली हो सके। प्रभु एक एक व्यक्ति जो इस प्रोग्राम को देख रहा है उसके लिए आपसे दुआ करते हैं कि आपका अनुग्रह उनको मिले, आपका फजल उनको मिले। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन। थैंक यू सो मच ब्रदर, आपकी शुक्रगुजारी करना चाहेंगे, इतनी सुंदर बातें आपने बताई और इतनी गवाही दी।
मैं भी शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस प्रोग्राम में जो यीशु जीवित है मैं बुलाया और ये मौका दिया। मेरी ये दुआ है कि खुदा आपको बरकत दे, आपके इस प्रोग्राम को बरकत दे और जिन लोगों ने इस प्रोग्राम को देखा है उन्हें बरकत दे। और अब हम आप देखने वाले दर्शकों से गुजारिश करते हैं, अगर आप में से कोई भी इन्हीं परिस्थितियों से गुजर रहे हैं जैसे आपने अभी देखा ब्रदर की ज़िंदगी में कि मसीह की मोहब्बत कैसी है कि वो हर एक को हमें नाम लेके जानने वाला परमेश्वर है, गर्भ में रचे जाने से पहले वो आपको जानने वाला परमेश्वर है और हमने उसे नहीं चुना लेकिन उसने हमें चुना है और हम उसके बनाए हुए हैं, तो अगर आपकी ज़िंदगी में भी ऐसी तलाश है शांति की, आनंद की या चंगाई की, शिफा की, आप आंसुओं में ज़िंदगी बिता रहे हैं, तो आशा रखें कि वही परमेश्वर जो इनकी ज़िंदगी में काम किया वो आपकी ज़िंदगी में भी काम कर सकता है और हम ईमान रखते हैं कि उसकी हर एक दुआ का जवाब हाँ और आमीन में पूरा होता है। तो प्रभु आज इस कार्यक्रम के ज़रिए आप सबको आशीष दें। जय मसीह की।